हेलो, नमस्कार, कैसे हैं आप? आज मैं आप लोगों के साथ अपना फ्रिज क्लीनिंग रूटीन शेयर करने जा रही हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। तो ये है मेरा फ्रिज और मैं आपको इसे अंदर से खोल कर दिखाती हूँ कि ये देखिए इसकी हालत, ये क्लीनिंग के पहले का है। तो चलिए क्लीनिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें थोड़ा सा गर्म पानी लेना है एक बाउल में। अब हम इसमें आधे नींबू का रस डालेंगे और एक ढक्कन वाइट विनेगर डालेंगे। अगर आपका फ्रिज ज़्यादा गंदा है तो इसमें आप थोड़ा सा विम लिक्विड जेल भी डाल सकते हैं। अब हम एक साफ कॉटन का कपड़ा लेंगे और क्लीनिंग स्टार्ट करेंगे। अब हमें दूसरा सूखा कपड़ा लेना है और फिर से साफ़ करना है ताकि जो भी दाग है वो अच्छी तरह से साफ़ हो जाए। साइड अच्छी तरह से साफ करना है, ऊपर से नीचे से सभी जगह से अच्छी तरह से सफाई करनी है। अब हम नीचे की सब्जियां रखने की बास्केट को भी निकाल कर अच्छी तरह से सफाई कर लेते हैं।
अब इस बास्केट को हम धोकर सूखने के लिए रख देंगे। ये देखिए, धुलने के बाद जब तक हमारी फ्रिज की क्लीनिंग होगी तब तक ये सूख जाएगी। इसके बाकी के पार्ट्स भी हमें इसी तरह निकालने हैं। अगर आपके फ्रिज के बाकी के पार्ट्स ज़्यादा गंदे हैं तो आप इन्हें धो लीजिए, नहीं तो ऐसे ही साफ़ कर लीजिए। ये देखिए पार्ट्स के नीचे, इसे भी हम अच्छी तरह से साफ़ करेंगे। देखिए यहाँ भी हमें अच्छी तरह से साफ करना है। ये देखिए सबसे नीचे का पार्ट, ये ज़्यादा गंदा नहीं है तो मैं इसे ऐसे ही साफ कर रही हूँ। और इसे निकाल कर हमें इसके नीचे भी सफाई करनी है। साफ और सूखे कपड़े से हमें एक बार और पोंछना है ताकि कोई दाग न रहे। इसी तरह हमें ऊपर भी सफाई करनी है। आइस ट्रे को भी निकाल कर आप अच्छी तरह से धो सकते हैं।
अब ये तो कंप्लीट हुई हमारी अंदर की सफाई। अब हम बाहर से भी फ्रिज को अच्छी तरह से साफ़ कर देते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलती हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।